अरे हिंदू पैसा रे ऊपर पैसा यार इससे कई हवट है यार ऊपर पैसा आपने ऊपर पैसा ऊपर बैठो ऊपर बैठो थाना में अरे नीचे बैठो रे ऊपर बैठो ऊपर आया सात समंदर का अंदर बैठा है। तो कैसे हो आप सब। आज फिर हम यहाँ पे आए हैं मुलेश्वर महादेव कुंड पर नई वीडियो शूट करने। आज भी काफी अच्छी वीडियो शूट की है हमने। बिल्कुल दारू पीते हुए हमारे कन्हैया वसुनिया जी और अपनी समाज को शिक्षा दे रहे हैं कि दारू पियो और बहुत आगे बढ़ो। नहीं जैसे दारू पियोगे तो बहुत आगे बढ़ोगे। दारू मैंने जो संदेश दिया है बहुत अच्छा संदेश है। हमारी समाज के लोग दारू पीते हैं, जमीन गिरवी रख देते हैं, बच्चों को भविष्य खराब कर देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। बहुत अच्छा संदेश दिया भाई ने दिया है आप लोगों के बीच में। समझो संदेश आप समझना चाहिए। और हमारे लोग बोलते हैं कि बिगड़े सुधरे नहीं, ये वो फलाना डेम का। तो दोस्तों हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अब तो हम भी पढ़ लिख कर शिक्षित हो चुके हैं और हमारा समाज कई आगे बढ़ चुका है। तो हमें हर चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमें हमारे समाज को बहुत अच्छे से शिक्षा और ज्ञान देना चाहिए। तो आप सभी दोस्तों को जय जोहार। जय जोहार।